मैं हर कपड़े को जोड़ता हूँ, लेकिन खुद हर बार चुभता हूँ। लोग सिर्फ सिलाई देखते हैं, दर्द नहीं। मैं सबको जोड़ता हूँ, लेकिन खुद हर वक्त खिंचता रहता हूँ। जितना मजबूत दिखता हूँ, उतना ही जल्दी टूट भी सकता हूँ। मैं फैसले करता हूँ, साफ और सटीक। जहाँ बाकी जुड़ते हैं, मैं अलग करता हूँ। देर हुई तो काम बिगड़ जाता है। मैं खुद कुछ नहीं बनाता, बस बचाता हूँ। हर चुभन को रोकना ही मेरा काम है, वरना मेहनत दर्द बन जाती है। मैं अस्थाई हूँ, लेकिन जरूरी हूँ। जब कुछ टूटता है तो मैं उसे ठीक करता हूँ, लेकिन कोई मुझ पर हमेशा के लिए भरोसा नहीं करता।